नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित शर्मा और आप देख रहे हैं मैड मैकेनिक चैनल। तो आज की वीडियो में मैं आपको रॉयल इनफील्ड का फ्रंट जो ड्रम ब्रेक्स है वो कभी कभार ढीला हो जाता है, उसको कैसे टाइट करते हैं आज वो मैं दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। कि आप सब देख सकते हैं ये इतना जो गैप इसके बीच में आ गया है, ये गैप आप देख रहे हैं दोनों बीच की, ड्रम जो है लूज़ हो गया और ये बाहर आ रहा है। तो जब गाड़ी चलती है तो जो है काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आती है इसकी वजह से। तो आज हम इसको टाइट करेंगे और वो भी एक आज हम इसको जो टाइट करेंगे वो एक बड़ा वाला पेचकस जो इस तरह आता है और एक हैमर, इसकी मदद से आज हम इसको टाइट करेंगे। तो ये जो नट है ये लूज़ है, तो यहाँ पे जो नट है अब हम इसको पेचकस की मदद से इस तरह करके टाइट करेंगे। तो ये थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है, तो मैं इसको टाइट करके दिखाता हूँ क्योंकि ये जैम भी हो गया है। तो इसको करके फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैंने बहुत बार ट्राई किया, ट्राई करने के बाद भी वो नट नहीं घुमा और वो नट जो है वो कटने लगा था पेचकस की वजह से, क्योंकि वो काफ़ी जो है बहुत जाम हो गया था। तो अब व्हील को जो है मुझे अब सस्पेंशन से बाहर निकालना पड़ेगा और निकालने के बाद जो है उसको टाइट करना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो अब मैं शॉप पे जाके करवाऊँगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।